आपके जेरेनियम के ऊपर फूल आने कम हो गए या बंद हो गए तो आप ध्यान दें, टेम्परेचर बढ़ रहा है और आप फौरन अपने जेरेनियम के प्लांट को इस समय शेडी एरिया में शिफ्ट कर दें। ये देखिए, ये हमारे भी फूल आने बंद हो गए थे और हमने इसको, ये देखिए मैं पूरा प्लांट दिखाता हूँ, देखो कितना सुंदर, ये दोबारा से फिर फ्लावरिंग शुरू हो गई। अगर दोबारा आपको इस पर फ्लावरिंग चाहिए तो आप इसे शेडी एरिया में और ठंडे एरिया में रखें। देखो कैसे गुच्छे के गुच्छे फूल आ रहे हैं। ये देखो हमने ये इस पेड़ों के साथ ऐसे रख दिया है और ये फ्लावरिंग शुरू कर दी है, ठीक है।